इसी जंगल में एक नन्ही चूंटी अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहती थी नन्ही चूंटी की माँ जब तक सेहतमंद थी अपने और नन्ही चूंटी के लिए मजेदार दाने लाती लेकिन जब उसकी माँ बीमार और बूढ़ी हो गई, तो दाना लाने की जिम्मेदारी नन्ही चूंटी पर आ पड़ी उसकी माँ ने उसे समझाया था कि बरसात से पहले पहले बहुत सा दाना जमा करना जरूरी है ताकि सर्दियों में आराम रहे और खुराक भी आसानी से मिलती रहे नन्नी चूंटी ने पहले दिन बहुत मेहनत की और बहुत दूर से चंद दाने घर तक ले जा सकी फिर और दाने लाने से इनकार कर दिया उसकी माँ ने फिक्रमंद लहजे में कहा नन्नी सिर्फ इन चंद दानों से तो कुछ न होगा आखिर हम सर्दियों में अपना पेट कैसे भरेंगे उस वक्त खुराक बिल्कुल गायब होगी नन्ही ने कहा ये बहुत मुश्किल काम है मैं तो सिर्फ चंद दाने ला सकती हूँ इससे ज्यादा नहीं ये कहकर नन्नी सो गई अगले दिन वो फिर दानों की तलाश में निकल पड़ी उसने सोचा अब बड़े बड़े दाने अपने घर में जमा करूंगी उसे एक दरख्त के करीब बहुत सी चूंटिया नजर आई जब वो दरख्त के करीब पहुंची, तो वहाँ रोटी के बेशुमार टुकड़े पड़े थे उसने देखा कि जो चूंटिया छोटी हैं, वो बड़ी तेजी से छोटे छोटे दाने मुंह में उठाए ले जा रही हैं, जबकि बड़े चूंटे बड़े दाने मुंह में दबाए जा रहे थे उसने एक बड़ा सा दाना मुंह में पकड़ा चल पड़ी लेकिन अभी चंद कदम चली थी कि थक गई इस दौरान एक बूढ़ी चूंटी की नजर नन्नी पर पड़ी उसने कहा भाई नन्नी क्या बात है उसने सारा किस्सा सुनाया बड़ी खाला हंस पड़ी बड़ी खाला नन्नी चुनटी को एक दरख्त के करीब ले गए जहाँ ठंडी छाऊ थी बड़ी खाला ने छोटी चूंटियों की तरफ इशारा किया तुम भी इन्हीं की तरह फुर्ती से काम किया करो और छोटे दाने घर ले जाओ बड़े दाने तुम नहीं ले जा सकती अच्छा देखो नन्नी तुम छोटे दाने मेरे घर पहुँचाओ और मैं बड़े बड़े दाने तुम्हारे घर लेकर चलती हूँ लेकिन एक शर्त है खाला मुझे हर शर्त मंजूर है नन्नी खुश होकर बोली तुम हर रोज तीन घंटे काम करोगी खाला जान ने शर्त बताई तो नन्नी ने फौरन कहा कि उसे शर्त मंजूर है दिन गुजरते गए चूंटी पाबंदी से रोजाना छोटे छोटे दाने खाला जान के घर जमा करती रही और खाला जान बड़े बड़े दाने नन्नी के घर ले जाते नन्नी की माँ खाला जान से बहुत खुश थी कि खुराक जमा करने में मदद कर रहे हैं। जब नन्नी जरा आराम करती तो खाला जान फौरन उसे उठने और पाबंदी करने की ताकीद करती जब नन्नी जरा आराम करती तो खालाजान फौरन उससे उठने और पाबंदी करने की ताकीद करती नन्नी बस अब दाने जमा करना बंद कर दो एक दिन खालाजान ने नन्नी से कहा खालाजान मैं कुछ दाने और जमा करना चाहती हूँ नन्नी ने जवाब दिया असल में नन्नी चाहती थी के खाला जान बड़े बड़े दाने उसके घर जमा करती रहे बस नन्नी खुराक बहुत जमा हो गई है इतनी काफी है खाला जान ने नन्नी को समझाया तो उसने बात मान ली फिर नन्नी और खाला जान अपने अपने घरों को रवाना हो गए दिन गुजरते गए नन्नी के यहाँ बहुत सी खुराक जमा थी खुराक के बड़े बड़े दाने देख कर नन्नी खाला जान की शुक्र गुजार थी एक दिन जब सर्दियां जोरों पर थी सब जानवर अपने अपने घरों में आराम कर रहे थे अचानक नन्नी के घर के दरवाजे पर दस्तक हुई नन्नी ने दरवाजा खोला तो खुशी से उसकी चीख निकल गई मेहरबान खालाजान सामने खड़ी थी नन्नी ने जल्दी से उन्हें अंदर बुला लिया और उनकी खूब खातिर की उसकी माँ भी खालाजान की बहुत शुक्रगुजार थी खाला जान आपकी बहुत बहुत मेहरबानी नन्नी ने खाला जान से कहा क्यों नन्नी किस बात की मेहरबानी खाला हैरत से बोली खाला जान आपने ये इतनी सारी खुराक जो हमें दी नन्नी ने खुराक के बड़े डेर की तरफ इशारा किया अच्छा जान ने कहके लगा कर कहा लेकिन तुमने वो खुराक तो देखी ही नहीं जो मैंने गोदाम में जमा की है जो तुम लाई थी जान वो तो छोटे छोटे दाने थे उनके मुकाबले में इन बड़े दानों का क्या मकाम है खुद देखोगी तो पता चलेगा कि किसकी खुराक ज्यादा है वो जो तुमने जमा की थी या ये बड़े बड़े दाने जो मैंने तुम्हारे घर में जमा किए हैं खाला जान ने कहा और उसकी माँ से इजाजत ली कि वो नन्नी को अपने घर ले जा रहे हैं ताकि इसे खुराक दिखा सके उसकी माँ ने इजाजत दे दी और खाला जान नन्नी को लेकर अपने घर रवाना हो गई अरे खाला जान नन्नी के मुंह से हैर से चीख निकल गई क्यों नन्नी देखा तुमने कितनी खुराक जमा की है अब बताओ वो खुराक ज्यादा थी या ये छोटे छोटे दाने जान ने मुस्कुराते हुए पूछा खाला जान मैं मानने को तैयार नहीं हूँ कि मैंने इतनी सारी खुराक जमा की है उसने जोर जोर से नफी में सर हिलाया देखो नन्नी खालाजान ने उसे समझाते हुए कहा ये सब खुराक तुमने जमा की थी ये इसलिए बहुत ज्यादा है कि तुमने एक महीने में हर रोज बहुत मेहनत और ईमानदारी से काम किया तुमने काम के दौरान एक लम्हा भी आराम नहीं किया तुमने काम बड़ी बाकायदगी से मुसलसल किया ये उसी का कमाल है याद रखो मोहब्बत और काम को बाकायदगी से करने में ही कामयाबी है इतनी बड़ी कामयाबी कि तुम हैरान हो जाओगी इतनी हैरान जितनी के तुम अब हो रही हो फिर खाला जान ने नन्नी को उस ढेर में से कुछ खुराक और दे दी वही नन्ने और छोटे छोटे दानों पर मुश्तमिल खुराक तो मोहतरम दोस्तों इस कहानी का मरकजी खयाल ये है कि सफर जितना भी दूर हो उसको तय करने के लिए छोटे छोटे कदम उठाने पड़ते हैं इस तरह मंजिल चाहे जितनी बड़ी हो उस मंजिल तक रसाई के लिए आपको छोटे छोटे काम करने होंगे छोटी छोटी अच्छी आदतें अपनानी होंगी इस तरह वक्त के साथ साथ इंसान उस मकाम तक पहुँच जाता है जहाँ का उसने कभी सोचा भी न हो